अस्सलाम वालेकुम। ये आर्गस मिनी आया जी आज ठीक होने के लिए, तो इसको करते हैं शुरू इंशाल्लाह। इसको प्रॉब्लम ये है जी कि ये पॉड डायरेक्ट हो जाता है, ऊपर लगते साथ ही खुद ब खुद ही चलना शुरू हो जाता है। इसको करते हैं इंशाल्लाह। इसका जो प्रॉब्लम है ना, वो मोस्टली जो होता है इसमें सेंसर में होता है। इसका सेंसर जो है ना वो चेंज होगा। ये देखिए खुद ब खुद चल रहा है। ठीक है जी। दोस्तों, वीडियो को सब्सक्राइब लाजमी किया करें, चैनल को लाइक किया करें। यार बड़ी मेहनत होती है इस काम पे, तो आपका कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आप कर देंगे तो। वीडियो बनाने पे बड़ा टाइम लगता है। सबसे पहले इसकी बैटरी डिस्कनेक्ट करेंगे। ये 3 वायर है सेंसर की।
वीडियो के एंड पे भाई आपको ना मैं बताता हूँ कि किस तरह से आप मेरे तक पहुँच सकते हैं और क्या तरीकाकार है। वीडियो से बने रहें प्लीज़। ये जी लग गया सेंसर। जी अल्हम्दुलिल्लाह लग गया, ये इंस्टॉल हो गया है। इसको थोड़ा सा कवर कर देते हैं। नहीं जी अल्हम्दुलिल्लाह ये कंप्लीट हो गया। अच्छा भाई, मेरे साथ रब्ता करने का तरीकाकार ये है कि मैं फैसलाबाद से हूँ, कोनूर सिटी में शॉप है वेब माफिया के नाम से। वेब माफिया के साथ मेरी एफिलेटेड है, उनके साथ मैं काम करता हूँ। तो जिस भाई ने भी रिपेयर करवाना हो वो फैसलाबाद में कोनूर सिटी में वेब माफिया के साथ रब्ता करें। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।